नमस्कार दोस्तों, मैं अर्पित कौर आज आपके लिए एक नई खबर लेकर आई हूँ। दोस्तों, इतनी ईमानदारी से काम सिर्फ भारत में ही हो सकता है। एक वायरल वीडियो में देखा गया कि सरकारी कर्मचारी पर्यावरण के प्रति कितने सहज सोच रखते हैं। ऐसे कर्मचारी काम करने वाले सिर्फ भारत में ही मिल सकते हैं, जो भीषण बारिश में भी काम कर रहे हैं। आइए देखें इस वीडियो में। दोस्तों, ऐसा ड्रामा क्यों? अगर काम सिर्फ खाना पूर्ति के लिए ही करना है तो करने की जरूरत क्या है? काम करिए पर अपने दिमाग का भी उपयोग करें। कब और क्या करना है और कैसे करना है, इस पर भी ध्यान देना जरूरी है। सच में पर्यावरण से प्यार है तो सही समय पर सही काम करें। धन्यवाद। बाकी नई जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें।